ये क्लब फैक्ट्री से सब आया है ये सब माल। इसमें देखो यहाँ पे मेरा नाम भी लिखा है और यहाँ पे एड्रेस भी दिखा है। ये सभी क्लब फैक्ट्री में से आया है, 1 रुपये में सब आया है। मैं आपको सब एक एक करके अनबॉक्सिंग करता हूँ। मैं आपको सब दिखाऊंगा, सब प्रोडक्ट कैसी है और उसको यूज़ करते हैं वो आपको मैं दिखाऊंगा। सेल्फी स्टिक है भाई, काम हो गया मेरा। इसकी क्वालिटी भी अच्छी है सेल्फी स्टिक की। यहाँ पे इसका बटन दिया है। चलो अब दूसरा आपको दिखाएंगे। इसके बाद ये दूसरा है, इसके अंदर भी मेरा नाम लिखा होगा, मैं आपको दिखाऊंगा। यहाँ पे मेरा नाम है और यहाँ पे मेरा एड्रेस है। और एक्सप्रेस बेस से ये प्रोडक्ट आई है। ओह लेंस है भाई, मेरा काम हो गया। इसको हम खोलेंगे लेंस को। लेंस को फ़ोन के पीछे लगाएंगे। ये मोबाइल के पीछे और आगे भी आप लगा सकते हैं, सेल्फी ले सकते हैं। इसके बाद हमको एक थैली मिल जाती है और दूसरा छोटा सा लेंस मिलता है जो दूर के लिए, और ये जो बड़ा लेंस होता है जो नज़दीक के लिए होता है। इसके बाद आपको और सारी चीज़ें दिखानी है, कहीं जाइएगा मत। ओह इसके बाद स्टैंड आया है, ये ऊपर तो रहेगा। अच्छा चाइना का माल है लेकिन अच्छा है। इसके बाद ये ऊपर का जो हम फ़ोन लगाएंगे, अब इसको हम फिट कर देंगे। फिट होता है कि नहीं होता भाई? अच्छा होता है। अब उसके बाद हम मोबाइल को स्टैंड से फिट करेंगे और उसको ऐसे ऐसे हम घुमा सकते हैं। अब इसको हम साइड में लेते हैं और दूसरा प्रोडक्ट अनबॉक्सिंग करते हैं। पबजी वाले के लिए अच्छा। इस क्लब फैक्ट्री पे से कुछ किचन आया है, कान 98 का किचन है। उसके बाद एक दूसरा प्रोडक्ट है, इसको खोलते हैं। जो अपना विनर बनेगा उसको ये आएगा। ये है क्या भाई? अच्छा ये ट्रिगर है। ये ट्रिगर पबजी वाले के लिए फेवरेट चीज़ है, पबजी वाले का भगवान है ये ट्रिगर। ये ट्रिगर को हम मोबाइल से ऐसे कनेक्ट कर सकते हैं, ऐसे 2 साइड आप रम सकते हैं। इससे कील ज़्यादा हो गया, 3DM में तो खास अच्छे हो गए। ये भी चीज़ 1 रुपये में आती है। आपको मैं सारी प्रोसेस दिखाऊंगा कैसे ये सब चीज़ें आती है। इसके बाद दूसरा कुछ चीज़ है, इसको अनबॉक्सिंग करेंगे। ओहो AWM है, ये AWM है और ये कान 98 है। ये किचन भी अच्छा है, क्वालिटी अच्छी है, किचन की पिन भी अच्छी है। मेरा काम हो गया, मेरी बाइक के अंदर ये सब अटैच हो जाएगा। इसके बाद लास्ट 2 वाली प्रोडक्ट है, उसमें भी भार्गव नाम लिखा है। केबल निकला भाई, मेरा मोबाइल का एंड्रॉयड ही है, अच्छा है। केबल भी अच्छा है, एंड्रॉयड केबल भी है, फास्टेड केबल होगा। स्प्रिंग भी अच्छी है, बढ़िया है बढ़िया है। ये सब कुछ आपको 1 रुपये में मिल जाएगा। ये सब कुछ आप लोगों को घर पे लाना हो तो ये सब मैं दिखाऊंगा कैसे आप 1 रुपये में ला सकते हैं।